आज आप जानेंगे आयुर्वेदिक कंपनी डाबर का बना हुआ एक हर्बल प्रोडक्ट के फायदे के बारे में, जिसका नाम है सीतोपलादी चूर्ण, जिसके 60 ग्राम पैक की कीमत मात्र 128 रुपये। आप इस वीडियो के नीचे दिए गए आसानी से आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। सीतोपलादी चूर्ण का इस्तेमाल खास तौर से श्वास रोग, खांसी, हथेली और पाँव में जलन, लीवर की कमजोरी, जीभ में सनसनी का कमी, पेट दर्द, एनोरेक्सिया, बुखार और साथ ही साथ नाक से खून आना, इस तरह की समस्याओं को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है। सीतोपलादी चूर्ण का इस्तेमाल 1 से 3 ग्राम तक लेकर शहद या घी के साथ प्रयोग करें, या फिर किसी भी डॉक्टर वैद्य के सलाह अनुसार भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।